अब नहीं लगता है? लेकिन चलेगा तो शायद डर लगेगा मुझे बहुत। अब ऑडियंस के लिए मोनालिसा ने जो कहा वो बहुत अच्छी बात कही है। क्या कहना चाह रहे हो जो ऑडियंस आपको देख रहा है? को मेरी तरफ से बहुत बहुत धन्यवाद। किस लिए धन्यवाद है? मुझे जो पसंद करेक्ट, थैंक यू। दोस्तों आपसे गुजारिश है वीडियो को लाइक करना और ज्यादा से ज्यादा शेयर करना। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।